या गो हेड, बैलून फुला लीजिए, वी कैन फिल द बैलून्स विद एयर। अब आप बांध सकते हो। नाउ यू कैन टाई द नॉट्स। बैलून्स की नॉट को बंद कर लीजिए, बैलून्स को टाई कर लीजिए। मेरी इंस्ट्रक्शंस के बिना कुछ नहीं करना। एक एक टूथपिक सबको दे दीजिए, एक साथ पकड़ लीजिए और सबको दे दीजिए। एक हाथ में बैलून ऐसे कर लीजिए और दूसरे हाथ में टूथपिक ऐसे कर लीजिए। वेट फॉर माई इंस्ट्रक्शंस, वेट वेट वेट। बैलून ऐसे, टूथपिक ऐसे कर लीजिए। ओके, जब स्टार्ट बोलूंगा तब शुरू होगा। क्लियर इंस्ट्रक्शंस, आई विल गिव यू टाइम द मोमेंट आई से स्टार्ट। इस एक्टिविटी के खत्म होने तक, टाइम के खत्म होने तक, जिसके हाथ में बैलून बचा हुआ, जिसके हाथ में लास्ट तक बैलून बचा हुआ वो विनर। जो लास्ट तक अपना बैलून बचाया, जिसके हाथ में लास्ट तक बैलून हुआ वो विनर। 3, 2, 1 स्टार्ट। जिसके हाथ में बैलून बचा हुआ वो विनर, जिसके हाथ में बैलून बचा वो विनर, जिसके हाथ में लास्ट तक बैलून बचा हुआ वो विनर। केयरफुल, यस यस यस। कैन यू इनकरेज अस? यस, है टाइम है, अभी टाइम है, आराम से। यस यस। जिसके हाथ में बैलून बचा हुआ वो विनर, जिसके हाथ में बैलून बचा हो वो विनर। जैसे खड़े थे वैसे खड़े हो जाइए। क्या सोचा था? ठाकुर खुश होगा, शाबाशी देगा। मैंने अपने इंस्ट्रक्शंस में बोला था कि जिसके हाथ में बैलून बचा हो वो विनर। मैंने कहीं पे ये बोला था कि एक दूसरे का बैलून फोड़ना जरूरी है। क्या कोई सिचुएशन हो सकती थी, क्या ऐसी कोई सिचुएशन हो सकती थी कि हम सब जीत जाते? कोई सिचुएशन हो सकती थी कि हम सब जीत जाते? क्या कोई सिचुएशन हो सकती थी? क्या? अगर कोई किसी का नहीं फोड़ता, अगर कोई बैलून ना फोड़ते, अगर कोई किसी का नहीं फोड़ता, अगर कोई किसी का बैलून नहीं फोड़ता तो हम सब जीत जाते। मैंने कहीं नहीं कहा कि जीतने के लिए दूसरे को हराना जरूरी है। मैंने कहीं नहीं कहा कि जीतने के लिए दूसरे का नुकसान करना जरूरी है। लेकिन हमारी साइकोलॉजी ऐसे ही चलती है। हमें लगता है जीतना है, ओहो जीतना है तो किसका नुकसान करूं। जैसे ही मैंने कहा जिसके हाथ में बैलून बचा होगा, सबके टूथपिक रेडी हो गए, किसका फोड़ना है। और देखो कैसे चल रहे थे। एक का फूट गया, तेरा भी फूट गया, आजा उसका फोड़ते। दो लोग मिलके, हाँ तेरा भी फूट गया, वो बचा, आजा उसको हराते हैं। यही चीज होती है, यही चीज होती है कंपनीज में, यही चीज होती है घरों में, यही चीज होती है पॉलिटिकल पार्टीज में, यही चीज होती है कंट्रीज में। एक दूसरे को हराने के चक्कर में हम सब हार जाते हैं। एक दूसरे को नीचे करने के चक्कर में हम नीचे चले जाते हैं। एक दूसरे को डिफीट करने के चक्कर में हम हार जाते हैं।